लोगों को ये लग रहा है कि पवन सिंह का होली सॉन्ग नहीं आएगा वो निराश ना हो। भोजपुरी में ना सही हिंदी में इस बार होली में पवन सिंह का गाना बजेगा और वो भी दमदार सलीम सुलेमान के म्यूज़िक पर। जी हाँ, आपको बता दें जिसकी क्लेरिफिकेशन खुद पवन सिंह ने कही है और साथ ही पवन सिंह ने ये कहा है कि उनका बिजी शेड्यूल है, इस कारण वो मुंबई जाकर इस शूटिंग से फ्री होकर 2 से 3 दिन तक जाकर वो शूटिंग करेंगे, रिकॉर्डिंग करेंगे और फिर वापस आ जाएंगे यूपी अपने कई फिल्मों की शूटिंग करने। साथ ही पवन सिंह ने अपनी आने वाले कई प्रोजेक्ट्स के, एक्साइटिंग प्रोजेक्ट्स के बारे में बताया, जिसमें से एक फिल्म का नाम है स्वाभिमान, जिस पर उनकी अगले महीने में ही शूटिंग स्टार्ट होने वाली है। खैर, आज हम होली के लिए वीडियो बनाए हैं तो आपको सिर्फ होली की जानकारी देंगे। इसके लिए और अपडेट्स के लिए आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करना पड़ेगा। तो खैर, चलिए अभी हम आपको बता देते हैं कि क्या क्या खास होने वाला है इस होली सॉन्ग में। तो आपने पिछली बार देखा हिलारी आया था, तो इस बार कुछ हटके और स्पेशल आएगा। वैसे सलीम सुलेमान की जोड़ी बॉलीवुड में एक इतनी कामयाब जोड़ी है जिसने कई बम्पर हिट दिए हैं और पवन सिंह ने अब ये जो कारनामा किया है इनके साथ गाने का, तो आपको ये भी बता दें कि बहुत ही बेहतरीन गाना होने वाला है ये, क्योंकि इसके लिए पवन सिंह की एक टीम जो ऑलरेडी मुंबई में काम कर रही है और जैसे ही पवन सिंह को 2 से 3 दिन की फुर्सत मिलेगी और ये फुर्सत बहुत जल्द मिलेगी और इस फिल्म के शेड्यूल को थोड़ा सा रोकते हुए पवन सिंह जाएंगे मुंबई, वहाँ करेंगे पवन सिंह अपने गाने की पूरी शूटिंग और वो सिर्फ कार्यकाल 3 दिनों का ही होगा, यानी कि सिर्फ 3 दिन में ही वो सारी चीज़ें शूट कर देंगे। और आपको बता दें होली से काफ़ी पहले पवन सिंह का ये गाना धमाल बवाल कमाल मचाने के लिए आपके समक्ष होगा। तो कितने लोग हैप्पी हैं इस जानकारी से, हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। भोजपुरी जगत की हॉट मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।